करबे तन्हाई बकलम मोहम्मद अली मुल्ला खां वकार। तन्हाई के कर्ब को कभी सहा है तुमने? बूंद बूंद इस कर्ब के जहर को पिया है तुमने? सिसक सिसक के कभी जिया है तुमने? उफ, तुम तो हंसी जहां के आगोश में रहते हो, ऐशो इशरत की छांव में पलते हो, मखमली बिछौनों पर सदा से सोते हो, नर्म नाजुक कालीनों पर तुम चलते हो। तुम तो हसीन महलों की शहजादी हो। तन्हाई का कर्ब क्या है तुम क्या जानो? तुम क्या जानो? तन्हाई के इस कर्ब को सहा है मैंने, हां सहा है मैंने। इस जहर को बखूबी पिया है मैंने, हां पिया है मैंने। एक मुद्दत से इस कर्ब की बाहों में मैं रहा हूं और आज भी रहता हूं। आज इस कर्ब की हर जफा सहते सहते मुझे आदत सी हो गई है। एहसास मेरा मर चुका है। हर शय हर शख्स अजनबी सा लगता है। हर शय हर शख्स अजनबी सा लगने लगा है। हर तरफ खामोशी का एहसास होता है। दिल में हसरतों की मौजें अब खामोश हो चुकी हैं। अरमानों के समंदर की लहरें खामोशी में यूं सिमट चुकी हैं जैसे किसी बड़े तूफान के बाद की खामोशी तारी होती है। आज इन हालात से मुझे एक अजीब सा लुत्फ आने लगा है। इस कर्ब की हर अदा पर प्यार आने लगा है। शायद मुझे इस कर्ब से मोहब्बत हो गई। हाँ शायद मुझे मोहब्बत हो गई है। इब्तदा में ये कर्ब सहना बहुत दुश्वार था। दिल को कब करार था, सांसों पर कब मेरा अख्तियार था। इस इस्तराबी कैफियत में दिन कब ढल जाता मुझे मालूम तक ना होता। और जब सूरज अपने ख्ताम की जानिब बढ़ता तो मुझे यूं महसूस होता कि मौत का फरिश्ता आहिस्ता आहिस्ता काली सियाह रात की चादर ओढ़े मेरी जानिब बढ़ रहा है। दिल की धड़कनें तेज हो जाया करती, सांसें फिर बढ़ने लगती, सारा जिस्म खौफ से लड़जड़ाने लगता, कलेजा मुंह को आने लगता और सारा जिस्म पसीने से शराबोर हो जाया करता। ये काली सियाह रात एक कयामत बनकर मुझको अपने आगोश में समा लेती थी। ये काली सियाह रात एक कयामत बनकर मुझे अपने आगोश में समा लेती थी। जमीन व आसमान तक एक अजीब सी खामोशी, एक अजीब सा सन्नाटा जिससे मेरा दम घुटने लगता, सांसों के तार टूटने लगते। दूर दराज से आती हुई जानवरों की खौफनाक आवाजें और इस सियाह रात की खामोशी को चीरते हुए आवारा हवाओं के झोंकों की सरसराहट, जैसे काली नागिन के चलने की सरसराहट, जैसे काली नागिन के चलने की सरसराहट से सारा जिस्म लरज जाता, दिल थम सा जाता, सांसें रुक सी जाती, आंखें फटी फटी सी रहती। आंखों को नींद की तलाश में पल के झुकने की मोहलत तक न मिलती। दिन कहीं गुमनाम वादियों में गुम हो जाता।
रेगिस्तान के तपते गरम रेत की तरह महसूस होता। बिस्तर रेगिस्तान के तपते हुए गरम रेत की तरह महसूस होता। बिस्तर की सिलवटें नुकीले कांटों की शक्ल तैयार कर लेती, जिन पर करवटें बदलते बदलते जिस्म टूटकर बिखर जाता। और इस सियारात की चादर में टका हुआ चांद मेरी इस तराबी हालत पर मासूमियत से मुस्कुराता हुआ ढलता जाता। और सियारात की खामोशी में झिलमिलाते तारे धीरे धीरे अपना वजूद खोते जाते। और फिर एक आवाज रात की खामोशी को चीरती हुई फिजा में बुलंद होती। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। मुअज्जिन की सदा से मुझे कुछ राहत सी महसूस हुई, लेकिन कुछ ही लम्हे बाद फिर से दिन की तन्हाई के कर्ब का एहसास दिलाने के लिए आहिस्ता आहिस्ता सूरज अपना सर उठाता। परिंदों की चहचहाट की आवाजें मेरी तन्हाई का एहसास और बढ़ा जाती। परिंदों के चहचहाने की आवाजें मेरी तन्हाई का एहसास और बढ़ा जाती। ये था मेरा शब व रोज का मामूल। ये था शब व रोज मरमर के जीने का मामूल। एक वक्त वो भी था। मैं भी गुलशन गुलशन रंग बिरंगे फूलों को मानिंद बुलबुलों के हंसता हंसाता फिरता था। उनकी खुशबुओं से मदहोश होकर हवाओं से बातें करता फिरता था। लहरों की तरंगों पर मोहब्बत के सुहाने गीत भंवरे की मानिंद गुनगुनाता फिरता था। सुबह शाम रंगीन वादियों में गुजरती और रात हसीन ख्वाबों में कब गुजर जाती मुझे मालूम भी ना होता। ये थे मेरी जिंदगी के हसीन लम्हात। और एक दिन तुम पर नजर पड़ी। आंखें खुली की खुली रह गईं, दिल बेकाबू हो गया। सांसें थमने का नाम तक न लेती। दिल और दिमाग पर एक अजीब सी मधोशी छाने लगी थी। आंखों में इंतजार का एक समंदर ठाटे मार रहा था, जिसका साहिल नजरों से बहुत दूर था। दिन का चैन और रात का सुकून, दिन का चैन और रात का सुकून अब मेरे लिए बेमानी से हो। दुनिया के हुस्न जमाल से मैं बेजार हो गया। तन्हाइयों से न जाने क्यों मुझे प्यार हो गया। एक अजीब सी दीवानगी, एक अजीब सा पागलपन, बस तुझको पाने की जुस्तजू, बस तुमको पाने की जुस्तजू के सिवा और कुछ न था मेरा काम। कौन है जिम्मेदार मेरी इस हालत जार का? कौन है जिम्मेदार मेरी इस हालत जार का? कौन है जिम्मेदार इस बर्बादी वकार का? हाँ, तुम हो, तुम ही तो हो, सिर्फ और सिर्फ तुम।